एक जंगली शेर था जो पहले अपनी ताकत और घमंड पर फक्र करता था। हर दिन वो शिकार करता और जंगल के सब जानवरों को डराता। एक दिन वो एक इंसान से मिला, कमजोर लेकिन समझदार। इंसान ने जाल बिछाया और शेर को पकड़ लिया। शेर समझा, ताकत सब कुछ नहीं होती, अकल और सब्र भी जरूरी होते हैं। जब इंसान ने उसे छोड़ा, शेर ने वादा किया कि वो बिना वजह किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। उस दिन से वो जंगल का रखवाला बन गया, ताकत और दया का सही मतलब समझ गया।